मैं शाम की टाइम खरबूजा ये ठंडा पानी थोड़ा साफ पीता हूँ, इसलिए मुझे खांसी बहुत रात को होती है। आरसी पारसी बोलते हैं इतनी खांसी रात को क्यों हो रही है। अच्छा, और क्या तकलीफ है? और ये जो ये मेरा खिंगारा जाता है इसमें थोड़े थोड़ा ब्लैक लगता है। तो डॉक्टर खुद ने बताया, मैंने बताया, डॉक्टर खुद मुझे बताया कि ये तकलीफ में हाँ जी सर है। तो मैं हंसता गया, डॉक्टर भी हंसता गया, बोला ये थी तकलीफ में, हाँ यही है। सारी बात मुझे बताई, मैंने खुद से, मेरे को डॉक्टर को इसके ऐसे उतना दूर बैठा इसको कैसे मालूम पड़ी मेरे को इतना कफ है नहीं है, कैसे मालूम पड़ी। तो मेरे को ऑनलाइन के ऊपर ये दिलावर इसके ऊपर ऑनलाइन के ऊपर दवाई भेजी और बाद में दवाई मुझे मिली। 2 दिन के अंदर में मेरा वो सारा अच्छा हो गया। आज मैं रमज़ान की ईद पढ़ के मैं उसको खुशी मुबारक देना चाहता हूँ। आज मैं ये डॉक्टर के पास, दिलावर के पास आया हूँ, मैं उसको खुशी देता हूँ, मुबारक देता हूँ और 30 रोजे का सबाक उसको दुआ भी मांगता हूँ। और ऐसा डॉक्टर गरीबों के हित में काम करता है और कहीं और नहीं बेचता है, घर घर में दवाई लग जाती है। ऐसे डॉक्टर को मैं धन्यवाद देता हूँ। अल्लाह अल्लाह रसूल करे इसका बहुत बच्चों में और इसमें इसके जीवन में बहुत खुशी हो। हाँ, हमारे को कोई हॉस्पिटल में जाने में लेन दिक्कत हो जाती है, सरकारी आजकल लेने लग जाती है। काम मेरे को नहीं था, दूसरे कोरोना हुआ तो एक दूसरे को अप्पा लगने से एक उठड़ी पानी तो दूसरी उठड़ियाँ पानी हो जाए, इसलिए ये कोरोना बीमारी एक पाँच जैसी है। मुझे इधर ये दिलावर ने सलाह दी और अखिलेश सर ने बहुत मैं धन्यवाद देता हूँ इसको। अल्लाह ताला इसको बहुत बड़ा तौफीक दे और इसके बच्चों में पढ़ाई दे। अल्लाह ताला मुझे बहुत, अभी मेरे दिल में कुछ नहीं है, मैं एकदम तंदुरुस्त हूँ, ठीक हूँ। आज मैं इसकी तारीफ़ करने आया, इतना नहीं मुझे रोजा था, मैंने तारीफ़ नहीं की थी। आज मैं बहुत खुशी मुबारक देने आया हूँ ये ऑफिस के अंदर। हाँ, धन्यवाद।